स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे चैनल में टेक्निकल सपोर्ट विद बीडी। दोस्तों, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेशन टेस्ट यानी कि CPCT, इसमें आप हिंदी की टाइपिंग किस तरह क्वालिफाई करें, इसको लेकर आज मैं ये वीडियो आया हूँ। दोस्तों, CPCT के कल से फॉर्म भरना स्टार्ट हो रहे हैं, जिसकी आखिरी तारीख है 20 जुलाई और इसकी जो एग्ज़ाम की डेट है दोस्तों 7 अगस्त। तो चलिए चलते हैं टाइपिंग कर। अगर आप इससे पहले चैनल पर नए हैं तो सर्च करें टेक्निकल सपोर्ट विद बीडी और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें। दोस्तों, हम टाइपिंग के लिए सीधा चलते हैं टाइपिंग पर और यहाँ पर टाइपिंग लाइव मैं आपको करके दिखाता हूँ किस तरीके से आपको अपनी स्पीड बढ़ाना है। तो यहाँ पे स्टार्ट एग्जाम मोड पर क्लिक करते हैं। दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है, अब हम ये टाइप करेंगे, 1 मिनट का मैटर है। आपको कुछ नहीं करना है। टाइपिंग के लिए सबसे ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। दोस्तों, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको परफेक्शन अपने आप में देखने को मिलेगा। कई लोग क्या करते हैं, सिर्फ बोलते रहते हैं कमेंट बॉक्स में कि टाइपिंग नहीं बढ़ रही है, टाइपिंग नहीं आ रही है, लेकिन दोस्तों हकीकत में अगर देखा जाए तो वो लोग टाइपिंग के लिए सिर्फ यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं, कभी टाइपिंग घर पे बैठ के प्रैक्टिस नहीं करते हैं। अगर आप घर पे बैठ के प्रैक्टिस करेंगे तो बिल्कुल ही आपकी टाइपिंग की जो स्पीड है इंक्रीज़ होगी, क्योंकि इसमें सीधा साधा काम है कि आपको टाइपिंग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देना है और टाइपिंग करना है, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने जल्दी आप परफेक्शन ला पाएंगे। दोस्तों, एक नॉर्मल स्पीड से मैंने टाइपिंग की तो देखिए 21 वर्ड प्रति मिनट की स्पीड आई है। ये बहुत ही नॉर्मली तरीके से मैंने टाइपिंग की है, बिल्कुल ईजीली वे में। अगर मैं यही टाइपिंग जल्दी जल्दी करता और फास्ट करता तो और अच्छी स्पीड आती दोस्तों। तो इस तरीके से लाइव मैंने आज आपको टाइपिंग करके दिखाई कि किस तरीके से आप टाइपिंग करें। बिल्कुल घबराएं नहीं। जितना ज़्यादा आप टाइम देंगे टाइपिंग के लिए, 2 से 4 घंटे प्रतिदिन टाइपिंग कीजिए और 1 महीने में निश्चित तौर पर आप टाइपिंग सक्सेसफुली अपना एग्ज़ाम टाइपिंग का निकाल सकते हैं। दोस्तों, टाइपिंग के लिए मैं अगले वीडियो में फिर से नए टिप्स लेकर आऊँगा, किस तरीके से आपको टाइपिंग करना है, क्या क्या गलतियाँ हम करते हैं टाइपिंग के टाइम, उन चीज़ों को लेके नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल टेक्निकल सपोर्ट विद बीडी को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।